Assalamu alaikum. Dear students, today we are going to start paper B, and the first chapter of paper B is Introduction of Political Theory. This is the name of first chapter of paper B, and topic is Meaning, Nature and Scope of Political Theory. ध्यान दीजिए, today's topic is relevant chapter, that is Meaning, Nature and Scope of Political Theory. तो बच्चों, पॉलिटिकल थ्योरी जो है वो क्या है और इसका स्कोप क्या है? बिफोर आई डिस्कस अबाउट पॉलिटिकल थ्योरी, लेट मी टेल यू वन थिंग that political theory is a branch of political science. Political theory, this is the subject which is a branch of political science. Political science जो कि आप पहले से जानते हैं, political science is the subject which tells us about the state, government, power, authority, legitimacy, each and everything. पॉलिटिकल साइंस ही ऐसा सब्जेक्ट है जो हमें हमारी स्टेट की जानकारी दे देता है, हमारी गवर्नमेंट के बारे में जानकारी दे देता है, गवर्नमेंट के पावर्स के बारे में, उसकी अथॉरिटी के बारे में, इनफैक्ट हर एक चीज के बारे में हमें जानकारी पॉलिटिकल साइंस से ही मिलती है. और जो पॉलिटिकल साइंस है इसका ब्रांच है पॉलिटिकल थ्योरी, जिसके बारे में हमें आज पढ़ना है. पॉलिटिकल थ्योरी क्या होता है और इसका स्कोप क्या है. As you know, political theory is a theory about what is political science and the philosophy of something that is political. Political theory, in simple words, we can say, ये एक ऐसी थ्योरी है जो हमें किसके बारे में बताती है? पॉलिटिकल साइंस के बारे में बता देती है. पॉलिटिकल थ्योरी एक अलग से ब्रांच है पॉलिटिकल साइंस का. आगे चूंकि जब आप ग्रेजुएशन करेंगे, पोस्ट ग्रेजुएशन करेंगे, तो पोस्ट ग्रेजुएशन के बाद भी आप पॉलिटिकल थ्योरी जो है एक अलग से सब्जेक्ट पाएंगे जो ब्रांच है पॉलिटिकल साइंस का, जो हमें जानकारी दे देता है पॉलिटिकल साइंस के बारे में ही, क्योंकि इसी का ब्रांच है. एंड द फिलोसफी ऑफ समथिंग दैट इज पॉलिटिकल, और इसमें वो फिलोसफीज लिखी गई है फिलोसफर्स की जो कि पॉलिटिकल है. चाहे आप फिलोसफी ऑफ कार्ल मार्क्स पढ़े, फिलोसफी ऑफ प्लेटो पढ़े, वो सारी जो भी फिलोसफीज है, ध्यान दीजिएगा, क्योंकि पहले तो वो पॉलिटिकल साइंटिस्ट है और उसके बाद उन्होंने जो थ्योरीज हमें बता दी है, उनकी थ्योरीज को ही पॉलिटिकल थ्योरी कहा जाता है. और वो जो मार्क्स है, कार्ल मार्क्स है या प्लेटो है, अरिस्टोटल है, दे आर थ्योरिस्ट्स ऑफ पॉलिटिकल साइंस. सो पॉलिटिकल थ्योरी इज अ ब्रांच ऑफ पॉलिटिकल साइंस. इट्स अ थ्योरी अबाउट व्हाट इज पॉलिटिकल साइंस एंड द फिलोसफी ऑफ समथिंग दैट इज पॉलिटिकल. तो ये पॉलिटिकल थ्योरी जो है ये ब्रांच है पॉलिटिकल साइंस सब्जेक्ट का. और पॉलिटिकल साइंस एक ऐसा सब्जेक्ट है जो हमें हमारी स्टेट के बारे में, हमारी गवर्नमेंट के बारे में, उनकी अथॉरिटी के बारे में, लेजिटिमेसी के बारे में, उसके पावर के बारे में यहाँ पे बता देता है. तो पॉलिटिकल साइंस का ही ब्रांच क्या है? पॉलिटिकल थ्योरी. तो पॉलिटिकल थ्योरी जो है ये हमें किसकी जानकारी दे देता है? पॉलिटिकल साइंस की. और जो भी हमारे यहाँ पॉलिटिकल फिलोसफी है वो नेचुरली क्या है? पॉलिटिकल है. देयर इज अ ग्रेट स्कॉलर, Riggs, R.E. Riggs, and another one is J.D. Plano. They define political theory as political theory is a body of thought that seeks to evaluate, explain and predict political phenomena. बच्चों ध्यान दीजिएगा, इनका कहना है कि पॉलिटिकल थ्योरी जो है इट इज ए बॉडी ऑफ थॉट. पॉलिटिकल थ्योरी चूंकि ये एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसमें किसी एक का थॉट ही नहीं है. कहीं कार्ल मार्क्स का थॉट आप पाओगे, उसके आइडियाज, कहीं प्लेटो की आइडियल स्टेट के बारे में, प्लेटो की कम्युनिज्म ऑफ प्रॉपर्टी, कम्युनिज्म ऑफ वायलेंस, कार्ल मार्क्स का डायलेक्टिकल मटेरियलिज्म, अरिस्टोटल का स्टेट का स्ट्रक्चर. यानी पॉलिटिकल थ्योरी जो है इसमें बंडल ऑफ थॉट्स है, या इट्स ए बॉडी ऑफ थॉट दैट सीक्स टू इवेलुएट. जो क्या करते हैं? इवेलुएट करते हैं, एक्सप्लेन करते हैं एंड प्रिडिक्ट, और प्रिडिक्ट करते हैं किसके बारे में? पॉलिटिकल फिनोमेना के बारे में. जैसे मैंने अभी आपसे कहा है, हमारे यहाँ एक बहुत बड़ा स्कॉलर कार्ल मार्क्स है. कार्ल मार्क्स की जब हम पढ़ते हैं थ्योरी, मार्क्सिज्म जब हम पढ़ते हैं, तो कार्ल मार्क्स ने ज्यादा से ज्यादा उसकी जो थ्योरी थी, उसका जो कहना था कि क्लास स्ट्रगल के बारे में, दुनिया में क्लास स्ट्रगल क्यों हो रही है और कब तक चलती रहेगी. जैसे उसने कहा हेव्स हैव नॉट्स का पीरियड था, फिर उसने कहा उसके बाद एक ऐसा स्टेज आएगा जिसको सोशलिस्ट स्टेज कहा जाएगा. वो भी दुनिया ने देखा, वो भी आपने देखा होगा, चाइना में था या यूएसएसआर में था. फिर उनका मानना था कि उसके बाद कैपिटलिज्म आएगा, जैसा कि आज आप देख रहे हैं पूरी डेमोक्रेटिक कंट्रीज में, या कि लीडिंग कंट्रीज जो है वर्ल्ड की, अमेरिका की हम बात करेंगे, टॉप मोस्ट कंट्रीज की बात करेंगे जिन्होंने कैपिटलिज्म को अपनाया है. तो
कार्ल मार्क्स ने उसके बारे में भी कहा कि एक वक्त आएगा जब कैपिटलिज्म होगा, सरमायादारी होगी और सोसाइटी फिर से डिवाइड दो क्लासेस में होगी, इंडस्ट्रियलिस्ट्स में और प्रोलेटरेट्स में या वर्कर्स में। लोग, एक तो मजदूर तबका होगा और उसके बाद इंडस्ट्रियलिस्ट्स होंगे, एंटरप्रेन्योर्स होंगे, यानी वहां पे बहुत बड़ी गैप होगी। एक तबका बहुत ज्यादा पुअर होगा और एक तबका बहुत ज्यादा रिच होगा। हम अपनी स्टेट की बात करेंगे, हमारे यहाँ हालांकि मिक्सड इकोनॉमी मॉडल है, लेकिन आप देख रहे हैं मुकेश अंबानी अरबपति शख्स है। उसके बाद जब हम देखते हैं हिंदुस्तान में करोड़ों लोग हैं जिनके पास छत भी नहीं है, एंड दे कांट अफोर्ड, दे कांट अफोर्ड 2 times मील्स। तो देयर इज अ बिग गैप बिटवीन दीज 2 सेक्ट्स। तो ये किसने कहा था? दैट वाज द प्रेडिक्शन ऑफ कार्ल मार्क्स। He explained each and everything in his theory, and he predict that a time will come when there will be capitalism, and this time there is capitalism, in fact throughout the whole world. So political theory जो है ये bundle of thoughts है, body of thoughts है, जो यहाँ पे बयान करते हैं, evaluate करते हैं, क्योंकि इनकी जो generalizations होती है, their generalizations are completely based on facts। वो जो भी कुछ कहते हैं, जो भी उन्होंने बताया है, उन्होंने सच्चाई की बुनियाद पे फैक्ट्स कलेक्ट करके, डाटा कलेक्ट करके उसको इवेलुएट किया है, उसको एक्सप्लेन किया है और प्रिडिक्ट किया है। तो पॉलिटिकल थ्योरी जो है, इनफैक्ट इट्स अ बॉडी ऑफ थॉट दैट सीक्स टू इवेलुएट, एक्सप्लेन एंड प्रिडिक्ट पॉलिटिकल फिनोमेना। उसके बाद देयर इज अ ग्रेट स्कॉलर, अनदर वन, दैट इज सेबाइन। ही एक्सप्लेन्ड पॉलिटिकल थ्योरी एज इट मीन्स एज एनीथिंग अबाउट पॉलिटिक्स। इसका मानना है कि जो भी कुछ, it means as anything about politics and relevant to politics and narrowly as the disciplined investigation of political problems। जो political theory है ये डील करता है completely किसके बारे में? Politics के बारे में। और इसकी जो भी theories है वो relevant किससे है? Politics से है। Political theories की जितनी भी theories है वो किसके बारे में है? Politics के बारे में, या कि उससे relevant है, क्योंकि इन्होंने पॉलिटिकल प्रॉब्लम्स को देखा है और उसके बाद इन्होंने अपनी थेरीज दी है। जब मैं कार्ल मार्क्स की बात करूंगी आपसे, कार्ल मार्क्स ने खुद देखा, वहां पे ग्लोरियस रेवोल्यूशन देखा। उन्होंने देखा कि यहाँ पे जो प्रोलेटरेट्स है, वर्किंग क्लास है, उनके साथ बहुत ज्यादा इनजस्टिस हो रहा है। उन्होंने पॉलिटिकल प्रॉब्लम्स को समझा और उसके बाद उन्होंने अपनी थेरीज लिखी। उसके बाद उन्होंने अपनी बुक्स में डिस्क्राइब किया अच्छे से कि पॉलिटिकल प्रॉब्लम्स क्या है और इनका सोल्यूशन क्या है। Then there is nature and scope of political theory। अब आप यहाँ जान रहे हैं political theory जो है, it's completely about political science, it's completely relevant to politics, it's completely it means as anything about politics। और important बात यह है कि it's a body of thought या bundle of thought that seeks to evaluate, explain and predict political phenomena। ये सारा कुछ जो political theory है, ये ब्रांच है political science का, और political problems को मद्देनजर रखते हुए जितनी भी theories scholars ने लिखी है, theorists ने लिखी है, इसी को political theory कहा जाता है। Nature and scope of political theory में क्या है? Political theory जो है, अब ये किस किस के बारे में बता देती है, इसका scope क्या है? Study of state and government। ध्यान दीजिएगा, study of state and government। क्योंकि पॉलिटिकल थ्योरी, जैसे मैंने अभी आपसे कहा है, इट्स कंप्लीटली रेलेवेंट टू पॉलिटिकल साइंस। अब जब हम कहते हैं पॉलिटिकल साइंस जो है, पॉलिटिकल साइंस इज आल्सो द स्टडी ऑफ स्टेट एंड गवर्नमेंट। पॉलिटिकल साइंस एक ऐसा सब्जेक्ट है जो किस चीज को एक्सप्लेन करता है? स्टेट कैसी होनी चाहिए, स्टेट कैसी थी, स्टेट जो है एक वेलफेयर स्टेट कैसी कहलाई जाती है, एक मार्केट स्टेट कैसी होती है, या गवर्नमेंट कैसी होनी चाहिए, गवर्नमेंट के कितने ऑर्गन्स होने चाहिए, किसके कितने पावर्स होने चाहिए। ये सारी चीजें जो है डिफाइन करता है पॉलिटिकल साइंस, और साथ साथ में पॉलिटिकल थ्योरी, क्योंकि पॉलिटिकल थ्योरी में जो भी कुछ है दैट इज रेलेवेंट टू पॉलिटिक्स। सो यहाँ पे अभी मैंने आपसे बात कही कि the sphere of political theory is not limited to the study of state in its past and present form, but political thinkers also study how state and government fulfill the needs of people. In other words, political thinkers measure the level of success of the government policies in satisfying the needs of the residents of state. In modern times, the objective of political thinkers is to establish a welfare state. Thus, the scope of political theory is extensive and expanded form, past to present and to the future, the nature and scope of state and government. State कैसी होनी चाहिए, government कैसी होनी चाहिए, state में कौन कौन सी problem क्यों है, इसको कैसे हल करना है, गवर्नमेंट जो है उसके कितने इख्तियारात होने चाहिए, उसका काम क्या होना चाहिए, ये सारी चीजें जो है ये डिफाइन करता, डील करता पॉलिटिकल थ्योरी। उसके बाद स्टडी ऑफ पावर। पॉलिटिकल थ्योरी जो है इट इज द स्टडी ऑफ पावर।
Political theory also includes the study of power. In other words, political theory is the study of power process. आप देख रहे हैं political theory हमें बता देता है किसके बारे में, पावर के बारे में, किस ऑर्गन के कितने पावर्स हैं, कौन सा ऑर्गन जो है किस तरह से फंक्शन करेगा, किसके कितने पावर्स है, ये सारी चीजें डिफाइन करता है पॉलिटिकल थ्योरी. अगर हद से ज्यादा पावर्स प्रेसिडेंट को दे दिए, गवर्नमेंट के इस ऑर्गन को दे दिए या पार्लियामेंट को दे दिए, तब पावर्स इम्बैलेंस होगा, डिक्टेटरशिप कायम होगी, वहां पे एक खुशहाल स्टेट कायम नहीं हो सकती है. तो ये स्टडी करता है स्टेट के बारे में भी, गवर्नमेंट के बारे में और साथ साथ में पावर के बारे में. देन इट्स द स्टडी ऑफ पॉलिटिकल आइडियोलॉजी. Study of political ideology. Political theorists also studied political ideologies. Ideology is that system of values, beliefs, and thoughts that governs people. Various ideologies have been prevalent in the society from Plato to, nowadays, like the theory of idealism, the theory of socialism, the theory of capitalism, Gandhiism, Marxism, etc. Political theory expresses political values, organization, and customs in political ideologies a society adopt as ideal. क्योंकि political theory जो है is the study of political ideology. कार्ल मार्क्स की क्या आइडियोलॉजी थी, प्लेटो ने क्यों कहा कि आइडियल स्टेट कैसी होनी चाहिए, कार्ल मार्क्स ने हिस्टोरिकल मटेरियलिज्म, डायलेक्टिकल मटेरियलिज्म के बारे में क्या कहा, क्लास स्ट्रगल के बारे में क्या कहा, ये सारी चीजें डिफाइन की गई है पॉलिटिकल थ्योरी में. सो तभी जाके हम कहते हैं कि पॉलिटिकल थ्योरी जो इट्स ऑल्सो द स्टडी ऑफ पॉलिटिकल आइडियोलॉजी. सोशलिज्म क्या है, मार्क्सिज्म क्या है, गांधीइज्म क्या है, ये सारी चीजें, ऑल दीज थिंग्स आर डिफाइंड इन पॉलिटिकल थ्योरी सब्जेक्ट. देन देयर इज अनदर वन, स्टडी ऑफ एसोसिएशन एंड इंस्टीट्यूशन. अब पॉलिटिकल थ्योरी जो है वो खाली डिफाइन स्टडी ऑफ स्टेट या गवर्नमेंट या पावर या पॉलिटिकल आइडियोलॉजी नहीं करता है, बल्कि स्टडी करता है एसोसिएशंस को, इंस्टीट्यूशंस को. यहाँ पे हमने कहा है कि these associations and institutions fulfill the various needs of people. The importance has been given to the process of election, pressure groups, system of public relations, means of communication in the sphere of political studies. Associations का क्या काम है, चाहे वो pressure groups हो, चाहे वो political parties हो, चाहे institutions की हम बात करेंगे, यहाँ पे जितने भी political institutions है किसका क्या काम है, किस तरह से रन करना चाहिए, associations कैसे बनती है, प्रेशर ग्रुप्स कैसे बनते हैं, उनका क्या काम है, ये सारी चीजें डिफाइन की गई है पॉलिटिकल थ्योरी में. स्टडी ऑफ राइट्स एंड ड्यूटीज. इतना ही नहीं बल्कि पॉलिटिकल थ्योरी ऐसा सब्जेक्ट है जो लोगों के राइट्स, लोगों की ड्यूटीज को भी बयान करता है. देन देयर इज अनदर वन, स्टडी ऑफ पॉलिटिकल पार्टीज. और पॉलिटिकल थ्योरी जो है ये एक ऐसा सब्जेक्ट है, ये डिफाइन करता है पॉलिटिकल पार्टीज को भी. With the passage of time, political parties have become essential for democratic government. जैसा आप जानते हैं कि जहाँ जमहूरियत होगी वहाँ definitely बहुत सारी political parties होगी who will contest election and the party who will get majority of seats वो वहाँ पे contest करेगी और उसके बाद वो जीतेगी. Definitely जो political parties होती हैं ये बहुत ही important है democracy में. और political parties select the candidates for election and form of government. Political theorists are related with political parties. और इसी तरह से पॉलिटिकल पार्टीज, इलेक्शन कैसे लड़ना है, किस तरह से लड़ना है जमहूरियत में, ये सारी चीजें डिफाइन करता है पॉलिटिकल थ्योरी. और पॉलिटिकल थ्योरी साथ साथ में क्या डिफाइन करता है, पॉलिटिकल पार्टीज को भी. देन देयर इज अनदर वन, एम्पेरिकल एंड बिहेवियरल. एम्पेरिकल एंड बिहेवियरल, दिस इज अनदर फीचर ऑफ पॉलिटिकल थ्योरी. पॉलिटिकल थेरिस्ट्स कलेक्ट फैक्ट्स एंड फिगर्स ऑन द बेसिस ऑफ एक्सपीरियंस. पॉलिटिकल थेरिस्ट जो भी कुछ कहते हैं, मैंने भी कार्ल मार्क्स का डायलेक्टिकल मटेरियलिज्म, क्लास स्ट्रगल या प्लेटो की आइडियल स्टेट के बारे में बता दिया. उन्होंने वो चीजें ऐसे ही नहीं बयान की हैं, बल्कि उन्होंने दे कलेक्ट फैक्ट्स एंड फिगर्स ऑन द बेसिस ऑफ एक्सपीरियंस. अपनी एक्सपीरियंस के बुनियाद पे उन्होंने फैक्ट्स को कलेक्ट किया, फिगर्स को कलेक्ट किया. पॉलिटिकल स्टडीज हैव बिकम एम्पेरिकल एंड बिहेवियरल. और नेचुरली उनकी जो थेरीज सामने आई वो एम्पेरिकल है, वो बिहेवियरल है. जहां अरिस्टोटल की थेरी के बारे में बताएंगे, प्लेटो की थेरी के बारे में बताएंगे, कार्ल मार्क्स की थेरी के बारे में बताएंगे, हॉब्स रूसो की थेरी के बारे में बताएंगे. ऑल दीज थेरीज आर एम्पेरिकल एंड बिहेवियरल बिकॉज दे कलेक्ट फैक्ट्स, दे कलेक्ट फिगर्स ऑन द बेसिस ऑफ देयर एक्सपीरियंस. देन आफ्टर दे एक्सप्लेन थिंग्स, they evaluate things and then after their theories come to the people और people जानते हैं कि ये चीजें क्या होती है. Study of informal elements. अब यहाँ पे another characteristic of political theory is that these theories not only study formal subjects, that is state government, constitution, structure of government, etc., but also study informal subjects. That's influence, political organizations. These are polling, referendum, legislature, pressure group, interest group, judiciary,
एग्जीक्यूटिव एंड पॉलिटिकल पार्टीज। अब जो पॉलिटिकल थ्योरी है ये खाली फॉर्मल इंस्टीट्यूशंस को ही नहीं, स्टेट गवर्नमेंट, पावर एसोसिएशन, इंस्टीट्यूशन, पॉलिटिकल आइडियोलॉजी, राइट्स, ड्यूटीज, पॉलिटिकल पार्टीज, इन्हीं को नहीं बल्कि फॉर्मल एलिमेंट्स को ही यहाँ डिस्कस नहीं करते हैं, बल्कि इसका स्कोप इतना वाइड है कि ये डिस्कस इनफॉर्मल एलिमेंट्स के बारे में भी करते हैं। चाहे प्रेशर ग्रुप्स की बात करें, इंटरेस्ट ग्रुप्स की बात करें, या बाकी जितने भी इनफॉर्मल एलिमेंट्स है, political theory also discuss informal elements. So finally, I come to this conclusion that this is the subject which gives you a detailed explanation about political science, its scope, state, government, power, authority, legitimacy, political ideology, association, institution, rights, duties, political parties, formal and informal institutions. Okay, Allah Hafiz, आज के लिए इतना ही.